I can't get over this. Oh my god. This is just so damn beautiful. Guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you're doing good. So, as you can see, it's snowing and now you see it, it's snowing. I just so love this. But whenever it snows, I just get so happy. The thing is, जो लोग यहाँ पे बहुत टाइम से रह रहे हैं, obviously उनको स्नो नहीं पसंद because they know कि स्नो के बाद कितना प्रॉब्लम होता है, पूरा कीचड़ कीचड़ हो जाता है एंड काफ़ी एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं बिकॉज रोड काफ़ी मैं से बोला भी नहीं जा रही थी ठंड में बट एनीवे सो बिकॉज रोड काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी हो जाती है राइट. सो दिस बीइंग द रीज़न नो वन आई मीन मोस्ट ऑफ द पीपल हु स्टेज हियर डोंट लाइक स्नो बट ऑब्वियसली आई एम अ न्यू कमर. सो मुझे तो स्नो बहुत पसंद है बिकॉज मैंने कभी ऐसे स्नो इतना देखा नहीं है कि यू नो आप जितना दूर देखो आपको बस पूरा हर चीज़ स्नो से कवर्ड दिखे. सो फॉर मी दिस इज़ न्यू एंड इट्स जस्ट सो प्रिटी. दैट्स ऑल आई कैन से. आई एम सो लविंग दिस वेदर. ऑल्सो जब भी स्नो होती है दिस दिस वन थिंग, ज़्यादा ठंडा नहीं होता है और जब स्नो नहीं होती है तब काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है. सो वन ऑफ द रीजन्स वाई आई लाइक स्नो इज़ जब भी स्नो होती है तब ज़्यादा ठंडी नहीं होती है एंड ऑब्वियसली आई डोंट लाइक विंटर्स. मुझे ठंडा बिल्कुल भी सूट नहीं करता. सो मेरे लिए तो स्नो अच्छी है. मेरे पास तो भी कार भी नहीं है. ओके आई एम नॉट गोना रैंट अबाउट इट अगैन बट या आई एम ऑन माई वे बैक टू होम नाउ. मैंने थोड़ा बहुत रिकॉर्ड किया था जब मैं उजस के साथ ब्रेक में टिम हॉर्टन्स जा रही थी. सो दैट्स उजस. ही इज़ माई कलीग. वो कैशियर है एंड होम डिपो में. और देयर इज़ दिस वन थिंग दैट आई डू वांट टू शेयर विद यू गाइज एंड इट्स दैट जो भी लोग होम डिपो में काम करते हैं so you should know you guys are entitled for tuition reimbursement. I came across with one of my colleagues who is working here from past 1 year but then she had no idea that she can actually apply for tuition reimbursement. So just so you know, for those of you who are working at the Home Depot, आप लोग tuition reimbursement के लिए apply कर सकते हो. Even if you are a part-time associate को around 3,000 Canadian dollars मिल जाएंगे. There would be some condition wherein you'd have to work for a year with the Home Depot, but if at all you can do, I mean you can give that commitment, then obviously go for it. And I don't think it's only for Home Depot. बाकी other companies भी ये tuition reimbursement वाला benefit provide करती हैं. So if at all you're working either part time or full time, do check with your company whether they have this benefit wherein they do provide you guys with tuition reimbursement or not. So we are on our way to Tim's. This is Ujus. Hi Ujus. हेलो. So अभी हम लोग टिम्स जा रहे हैं और हम लोग को बहुत सारी कॉफ़ी लेकर आनी है एंड इट्स सच अ नाइस वेदर. इतनी प्यारी स्नोफॉल हो रही है. यू आर लाइकिंग इट राइट? आई लाइक इट. या सो उजस और मेरा हम दोनों का ही फर्स्ट विंटर है यहाँ पे राइट? मेरा सेकंड है. तेरा सेकंड है? यस, मैं लास्ट जनवरी में आया था. ओके. और आज 22nd है राइट? आज 22nd है. यस 22nd जान. यस्टरडे हाँ. मेरा एग्जैक्ट 1 साल खत्म हो गया. ओह वाओ दैट्स नाइस. कांग्रेट्स. एक्सपीरियंस कैसा रहा? एक्सपीरियंस इट्स गोइंग ग्रेट. मज़ा आ रहा है यहाँ पे. ओके नाइस. बस हार्ड वर्क है. मज़ा आ रहा है बाकी. अच्छा है. नाइस. एंड वी आर ऑलमोस्ट देयर. एंड गेस व्हाट गाइस, अभी कुछ टाइम पहले मैं बोल रही थी कि स्नो पड़ना चाहिए, मुझे अच्छा लगता है जब सब कुछ एकदम स्नो से कवर्ड होता है बिकॉज मैंने पहले कभी देखा नहीं है. एंड टुडे
सीरियसली दिस इज़ माई व्यू. हर चीज़ स्नो से कवर्ड है. स्नोस्टॉर्म वार्निंग है 3 PM. मैं अपने प्रैक्टिकम में थी बट अर्ली डिसमिसल हो गया बिकॉज ऑफ द स्नोस्टॉर्म. एंड नाउ आई एम जस्ट वेटिंग फॉर माई बस. मेरी आइज़ भी नहीं खुल रही है बिकॉज इट्स स्नोइंग दैट मच. आई जस्ट वॉन्टेड टू शो यू गाइज कि कैसा होता है व्हेन यू आर आउट ड्यूरिंग स्नो. एंड जब स्नोस्टॉर्म वार्निंग होती है फिर आपको घर जाना होता है. देयर आर टाइम्स की बस भी कैंसिल हो जाती है. फिलहाल तो मेरी बस ऑन टाइम है. I'm just waiting for it. This time much better. But yeah, मैंने by the way hat से फिसलट आई थी so that you could see what exactly am I going through here at this very moment. And I guess मेरी बस आ गई है so I'm gonna catch you in a while. क्योंकि मुझे 3 बस चेंज करनी है तो मैं अपनी एक बस से उतर गई हूँ. अब मुझे रोड क्रॉस करके वहाँ से बस लेना है, वहाँ सामने से. एंड देन उसके बाद मुझे एक और बस लेनी होगी. बट गेस व्हाट, दिस इज़ माई व्यू. मैं मिसिसागा में हूँ अभी. घर वापस जा रही हूँ जो अगेन मिसिसागा में है. एंड जस्ट लुक एट इट, कितना प्यारा लग रहा है. बट ट्रस्ट मी बहुत रिस्की भी है ऐसे टाइम पे बाहर रहना बिकॉज रोड्स काफ़ी स्लिपरी हो जाती है तो काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं. एंड हियर कम्स माय बस. इसके बाद मुझे एक और लेनी होगी बट पहले यहाँ पे जाते हैं. थैंक यू. ऑलराइट यू गाइस, सो नाउ मैं सेकंड बस से उतर गई हूँ. अब मुझे थर्ड बस लेने के लिए चलना है एंड 15 मिनट्स वेट करना है. बट बहुत प्यारा पूरा हो रखा है ये व्यू. And I'm finally home, you guys. Only 1 minute of walking and then I am home. I can't get over this. Oh my god. This is just so damn beautiful. I know मैं हर बार ये बोलती हूँ but guess what? मैं और बोलूँ भी क्या, इतना प्यारा. Oh god. And कितनी ज़्यादा स्नो है. Let's see. मैंने वैसे भी अपने ग्लव्स उतार दिए हैं. सो वाओ, स्नो फाइट करनी है यार. अभी मैं मनी या दी के साथ बाहर आऊँगी एंड देन हम स्नो फाइट करेंगे. ये ओके, सो आई एम होम नाउ. अभी भी घर पूरा मैसअप हो रखा है बिकॉज पेस्ट कंट्रोल वाला अभी भी चल रहा है. कॉकरोचेस अभी भी हैं घर में. सो अभी हम कुछ भी वापस ढंग से सेट नहीं कर सकते हैं. बाय द टाइम सारे कॉकरोच नहीं जाते. सो प्लीज़ डोंट माइंड माई बैकग्राउंड. एंड फाइनली घर आ गई हूँ. आई एम जस्ट गोना ईट समथिंग एंड आई गेस मैं बाहर फिर से जाऊँगी स्नो में थोड़ा सा एंजॉय करने. And my yogurt bowl is ready. So इसमें है sunflower seeds, Nutella, peanut, obviously banana, strawberry and yogurt. It just looks so good, especially with this view. Oh my god. Yum yum.